ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل قسمت الصلاة بيني وبين عبدي شطرين فنصفها لي ونصفها لعبدي ولعبدي ما سأل قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا يقول العبد الحمد لله رب العالمين فيقول الله عز وجل حمدني عبدي ولعبدي ما سأل فيقول الرحمن الرحيم فيقول أثنى علي عبدي ولعبدي ما سأل يقول مالك يوم الدين فيقول الله مجدني عبدي فهذا لي وهذه الآية بيني وبين عبدي نصفين يقول العبد إياك نعبد وإياك نستعين يعني فهذه بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل وآخر سورة لعبدي يقول العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فهذا لعبدي ولعبدي ما سأل رواه ابن ماجه حديث صحيح رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما الحمد لله رب العالمين آج کی کلاس سے انشاءاللہ ہم اپنی اپلیکیشن کا سلسلہ شروع کریں گے اور یہ صرف اللہ سبحانہ وتعالی کا فضل اور اس کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم قرآن اور حدیث کو عربی زبان میں سیکھ سکیں اس کو سمجھ سکیں اور انشاءاللہ آج ہم الصلاة یعنی نماز سے اس کا آغاز کریں گے اور نماز سے اس کا آغاز کرنے کی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک مومن کا اپنے رب کے ساتھ جو تعلق ہے اس کا سب سے بڑا ذریعہ نماز ہے نماز دین کا ستون ہے اور نماز جو ہے اس میں آنکھوں کی ٹھنڈک ہے جب انسان کی نماز مضبوط ہو جاتی ہے تو اس کا اپنے رب کے ساتھ تعلق مضبوط ہو جاتا ہے انسان سب سے زیادہ قریب اپنے رب کے حالت سجدہ میں ہوتا ہے ہمیں پتا ہے کہ سجدہ جب انسان نماز میں کرتا ہے کتنی بار نماز میں سجدہ انسان دن میں کرتا ہے اور وہ موقع ہے جب انسان اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے اور وہی دعا کا موقع بھی ہے تو نماز میں خشوع خضوع کس طرح سے آئے کہ انسان اپنے رب کی قربت حاصل کر سکے اور اپنے رب یہ اسی وقت ہوگا جب اس کو اپنے رب کی معرفت حاصل ہو اور وہ یہ سمجھے کہ وہ اپنے رب کے سامنے حاضر ہے اور پھر اس کا دل
उस नमाज में लग जाए। और उसका एक जरिया ये भी है कि इंसान जो नमाज में पढ़े, एक मुसलमान जो नमाज में पढ़े, वो उसको समझ में आए, और उसको जब वो समझ में आएगा और अपने रब के सामने जब वो खड़ा होगा तो फिर उसकी कैफियत मुख्तलिफ होगी। तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश यही होगी कि हम नमाज में रोजाना फर्ज रकात, जनाब कितनी है, 2, 4, 4, 10, 3 और 4, 17, कम से कम 17 रकात में जो हम पढ़ते हैं, कम से कम, ये फर्ज नमाज है। उसके अलावा सुनन मौकदा है, और तहज्जुद की नमाज है, वितर है, इनको अगर मिलाया जाए तो कितनी बार इंसान, एक मुसलमान अपने रब के सामने हाजिर होता है और ये सब पढ़ता है, किरत करता है, तो अगर उसको समझ में आए और फिर वो दिल लगा के अपने रब के सामने हाजिर हो और अपने रब से मांगे तो उसकी कैफियत ही अलग होगी। तो आइए जनाब, इंशाअल्लाह हम नमाज अस्सलाह से शुरू करते हैं। आपके सामने मैंने एक हदीस मुबारका बयान की है जो अबू की रिवायत है, जिसमें सूरतुल फातिहा की फजीलत का बयान है। इंशाल्लाह जब हम सूरतुल फातिहा शुरू करेंगे आज की क्लास में तो फिर इस हदीस को भी डिस्कस करेंगे। तो जनाब, नमाज जब इंसान पढ़ने के लिए खड़ा होता है किबला रुख, तो तकबीर तहरीमा कहता है, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जनाब जब भी अब हम ग्रामेटिकल एनालिसिस वाली बात शुरू करेंगे तो सबसे पहला काम आपने क्या करना है, सबसे पहला काम आपने ये करना है कि आपने जो कलिमात आए हैं उसमें देखना है क्या वो इस्म है, क्या वो फेल है, या वो हर्फ है। सबसे पहले आपने ये काम करना है। जब आप ये काम कर लेंगे तो आपको ये पता चलेगा इस्म है, फेल है, हर्फ है, जुमला इस्मिया है या जुमला फेलिया है। ठीक है जी। अच्छा जी, नोट कर लीजिए, हर इबारत जो आपके सामने लिखी जाएगी वो जुमला इस्मिया होगी या जुमला फेलिया होगी। ठीक है जी, तो जुमला इस्मिया होगी या जुमला फेलिया होगी। तो आपने ढेर ढूंढना है कि उसमें कलिमात कौन से आए हैं, उनकी तरतीब क्या है, जुमला इस्मिया बना या फेलिया बना। तो सबसे पहला काम हम ये करते हैं कि जो कलिमात हैं उनका, क्योंकि हर कलमा या तो इस्म है या फेल है या हर्फ है, तो आपको ये सबसे पहले इसका तायुन करना है कि अस्मा है, कितने अस्मा है, कितने फेल है, कितने हरूफ है इस इबारत में। तो अल्लाहु अकबर, अल्लाहु इस्म, इसमें मारफा, अकबरू जो है वो भी इस्म है, अफ़अलू के वजन पे है, और ये इसमें तफदील है जो आपको मैंने बताया था, इसमें तफदील जो है वो अफ़अलू के वजन पे आता है। ठीक है जी, इसमें तफदील क्या होता है, इसमें तफदील होता है कंपैरेटिव या सुपरलेटिव के लिए जो आता है। ठीक है जी, जैसे हम इंग्लिश में कंपैरेटिव और सुपरलेटिव के नाम से जानते हैं, ये इसमें तब्दील कहलाता है। ये आता है अफ़ालू के वजन पे मुजक्कर के लिए, ठीक है जी, जो आम वजन है, और फ़ुअला जो है वो वजन है मोनस के लिए। ठीक है जी, इसमें इसमें तब्दील का, तो काफ बा रौ, बड़ा, अगर अफ़ालू के वजन पे डालें तो बनेगा अकबरू। ठीक है जी, अकबरू। अब अकबरू जो है वो इसमें तब्दील है, जो कंपैरेटिव के लिए भी यही आएगा और सुपरलेटिव के लिए भी यही आएगा। ठीक है जी, जब कंपैरेटिव होगा तो दो चीजों का कंपैरिजन आपको मिल जाएगा, तो आपको पता चलेगा जी ये कंपैरेटिव के लिए। जैसे एक जुमला, जईदुन मुक्तदा, अकबरू मिन हामिदिन, दो भाई हैं जैद और हामिद, तो उसमें जैद जो है वो बड़ा है हामिद से, तो अब आपने इसमें तब्दील अकबरू लिया, लेकिन आगे आपने बता दिया कंपैरिजन करके बिन हामिदिन, जैद हामिद से बड़ा है, तो कंपैरेटिव हो गया। जब सुपरलेटिव होगा तो फिर कोई कंपैरिजन नहीं होगा, जैसे कि आपको तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबरू में नजर आ रहा है, यहाँ पे ये सुपरलेटिव के लिए आया है। तो अल्लाहु इस्म है, और इस्म से जब जुमला शुरू होगा
वो भी हालत रफा में, तो क्या बनेगा जनाब? मुक्तदा बनेगा, ठीक है जी। इसम हालत रफा में जब शुरू होगा तो जुमला इस्मिया है यानी मुक्तदा है, और मुक्तदा के बाद हमेशा क्या आती है? खबर आती है, और वो भी हालत रफा में है, दोनों हालत रफा में है। तो और जो खबर है वो इसमें तब्दील है और सुपरलेटिव के लिए है। अल्लाह अकबरू, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबसे बड़ा है, और ये मुक्तदा और खबर मिलके बने जुमला इस्मिया, ठीक है जी। तो इस तरतीब से आपने चलना होगा जी। जनाब तकबीर तहरीमा में किसी साथी का कोई सवाल है तो पूछ लीजिए जनाब। तो हम जी जनाब जुमला इसमें हमें खबर को नकरा लाते थे, तो ये जो अकबरू है ये नकरा है? जी जी बिल्कुल, अकबरू जो है वो नकरा है, यस ठीक है जी। अकबर इस्म है और वो नखरा है, और जुमला इस्मिया में जो है हम खबर जो है आम हालत में, तो मुब्तदा और खबर जो है वो मारफा और नखरा का कॉम्बिनेशन होगा। लेकिन एक बात नोट कर लीजिए कि ये जरूरी नहीं है, हम एक्सेप्शंस पढ़ चुके हैं, ठीक है जी। तो एक्सेप्शंस के लिए अपने माइंड को ओपन रखिएगा। यहाँ पे इसको हम नखरा कंसिडर करेंगे, मुब्तदा खबर अल्लाह सबसे बड़ा है, ठीक है जी। तो ये जुमला इस्मिया हो गया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, ये तफसील तरतीब तो अच्छी है, अगर इसमें अगर आप इसके साथ ये मेंशन कर दें कि ये जो लफ्ज है ये इस्म है या फेल है या हर्फ है, ताकि हमें समझने में और आसानी हो जाए। जैसे ये अल्लाह ताला का इस्म है, ये इसमें जलाला है, ताकि हमें उससे भी यानी कि और थोड़ी यानी कि ऊपर क्लास भी हो जाता है। इस हमारे क्लास से तो नहीं है, लेकिन एक हमारे इल्म में और मालूमात में इजाफा हो जाए। ये आपसे गुजारिश है कि ये पॉसिबल है, ये हो सकता है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, बिल्कुल हम जो है यहाँ पे मुब्तदा इसमें जलाला बिल्कुल लिख सकते हैं, इसमें जलाला, ठीक है जी। मुब्तदा इसमें जलाला है और खबर जो है वो इसमें तफदील है, जैसे कि आपके सामने लिखा हुआ है, और इसमें तब्दील जो है वो जैसे मैंने आपको बताया अफ़ालू या फ़ुला के वजन। अच्छा, अगर मोनस का बनेगा कैसे बनेगा? फ़ुला के वजन पे, अगर काफ बा रा के मादे से बनाए तो बनेगा कुबरा, ठीक हो गया जी। कुबरा यानी मोनस के लिए हो गया, फ़ुला के वजन पे। तो अगर कंपैरेटिव में बनाए, आपको कहना है मरियम फातिमा से बड़ी है, दो बहनें हैं मरियम और फातिमा, तो बनेगा मरियम कुबरा मिन फातिमा था, ठीक हो गया जी। तो इस तरह अफ़ालू और फ़ुला के वजन पे इसमें तब्दील आता है, जो कंपैरेटिव और सुपरलेटिव के लिए सीगे इस्तेमाल होते हैं। सर एक सवाल था सर इसमें। जी सर पूछिए। अगर अकबर को अल के साथ लाया जाए तो वो मुरक्कब तौसीफ ही बनेगा सर, ये थोड़ा जी मुरक्कब तौसीफी हो जाएगा, और लेकिन वो जरूरी नहीं है। देखें अभी हमने जो है ना अपने माइंड को फोकस रखना है, ठीक है जी, क्योंकि अगर हम बहुत सारी बातें एक साथ डिस्कस करेंगे ना तो ज्यादातर कंफ्यूज होने का चांस है, ठीक हो गया जी। क्योंकि मरकब तौसीफी की शर्त यह है कि चारों सिफत और मौसूफ के अतबार मफहूम लाना होता है, तो खबर को मारफा कर दिया जाता है, ठीक है जी। उसके दरमियान जमीन फसल आ भी सकती है और नहीं भी आ सकती, तो फिर भी वो जुमला इसमें रहेगा। लेकिन मेरा मशवरा आपको यह है कि आप जो ना फोकस अभी रखें, क्योंकि हम बहुत सारी चीजें एक साथ डिस्कस करेंगे तो कंफ्यूजन का चांस हो सकता है। जब वो चीजें आती जाएंगी तो सारी चीजें एक एक करके खुलती जाएंगी इंशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह। कैमरा इसकी एक साइड ले लीजिए। डन सर। ठीक है जनाब, उसके बाद हम लोग दुआ इस्तफ्ताह पढ़ते हैं, ठीक है जी। दुआ इस्तफ्ताह जो है वो दुआ है जो नमाज के शुरू में, यानी जिससे नमाज की इफ्तिताह शुरुआत की जाती है। कई मसनून दुआ है जो दुआ इस्तफ्ताह के तौर पे पढ़ी जाती हैं, और उसमें बहुत ही खूबसूरत दुआएं मौजूद हैं जो
शुरू में पढ़ी जाती है नमाज की, और उसमें एक और दुआ, एक दुआ उसमें से अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खताया कमा युनक्का थौब अल अबयद मिन अद दनस अल्लाहुम्मा नक्किनी मिन खताया बिथल्ज वल माई वल बरद अल्लाहुम्मा ग़सिलनी मिन खताया बिथल्ज अल्लाहुम्मा ग़सिलनी मिन खताया। अच्छा जी, तो ये जो दुआ है अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खताया कमा बअता बैन अल मशरिक वल मग़रिब अल्लाहुम्मा نقبني من خطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس لم اغسلني من خطايا بالثلج والماء والبرد। ये दुआ है जो बहुत ही प्यारी दुआ है और हमको याद होनी चाहिए। इसका तर्जुमा बहुत ही खूबसूरत है। इसमें जो अपने गुनाह है उनसे बख्शिश की दुआ है और उनके धुल जाने की दुआ है। और जो इसके अलावा भी कई दुआएं हैं जो दुआ इस्तफ्ताह के तौर पर पढ़ी जाती हैं। एक दुआ जो बहुत ज़्यादा पढ़ी जाती है और वो छोटी दुआ है, हम उसका ग्रामेटिकल एनालिसिस करते हैं। हमें चाहिए कि हम अपनी नवाफिल नमाजों में जो बड़ी दुआ है वो भी पढ़ें, क्योंकि वो बहुत खूबसूरत दुआ है। हम उसका तर्जुमा अगर हम देखें, ठीक है जी। तो जो दुआ जो सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है वो हम करते हैं, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, यहां से शुरू होती है सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, ठीक है जी। अच्छा जी, अब सबसे पहले हम दोबारा से ये देखेंगे, जब भी आपके सामने कोई इबारत आएगी तो आपने ये फैसला करना है वो इस्म है फेल है या हर्फ है, ठीक है जी। तो इस्म फेल या हर्फ का आपने फैसला करना है। जब आपने सुबहाना को देखा, सुबहाना और आगे काफ आपको एक जमीर मिली, अच्छा जी, अब सुबहाना जो है वो एक इस्म है और उसकी एराब हल्की है, यानी सुबहानुन या सुबहानन या सुबहानिन, यानी तनवीन के साथ नहीं है, उसकी एराब हल्की है सैयद, यानी उसका तनवीन कम हुई हुई है, एराब हल्की है। जब एराब हल्की होना है इस्म की तो 90% बल्कि 95 से भी ज्यादा परसेंट चांसेस हैं कि मुरक्कब इजाफी। ये टेक्निक्स हैं जनाब, जो आपको टेक्निक सीखनी है, सैयदी एनालिसिस में बहुत काम आती है। जब किसी इस्म की आपको एराब हल्की मिल जाए तो इसका मतलब ये है कि 95% चांस है अब मुरक्कब इजाफी आपके सामने आने लगा है, और आप कंफर्म उसको करेंगे जब उसके बाद आपको इस्म बताइए जी किस हालत में नजर आ जाए, रफा में नहीं, रफा में जर में, मुरक्कब इजाफी में मुदाफिल है हालत जर में आता है, ठीक है जी। तो आपको कंफर्म हो जाएगा कि ये मुरक्कब इजाफी है। तो आपने देखा सुबहाना, आपको एक इस्म नजर आया जिसके एराब हल्की, और आगे आपने देखा का जो कि एक जमीर है और जर वाली जमीर है, ठीक है जी, नसब में भी यही होती है, यहाँ पे जर में आई है तो जर वाली जमीर है, तो इसका मतलब कंफर्म हो गया आपको ये मुरक्कब इजाफी है। तो सुबहाना भी इस्म, का भी इस्म, जमीर है, अल्लाहुम्मा ये नादा और मुनादा है सैयदी, इसमें नादा और मुनादा है, यानी हर्फ निदा, इसमें मीम है जो हमें पता है, या शुरू में आता है मीम आखिर में आता है, तो ये इसमें निदा कहलाएगा या हर्फ निदा कहें इसको, हर्फ है ये, और मुनादा यानी जिसको पुकारा जाए वो अल्लाह सुबहाना ताला का इस्म है अल्लाह, और मीम इसमें हर्फ निदा है, ठीक है जी। और मीम एक ऐसा हर्फ निदा है जो सिर्फ अल्लाह सुबहाना ताला के इस्म के साथ ही इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे हमें हर्फ निदा और मुनादा नजर आया, तो अल्लाह इसमें जलाला है, मीम हर्फ निदा है, वाओ अतफ है, बा आप जानते हैं एक हर्फ जारा है, ठीक है जी, बा एक हर्फ जारा है हम जानते हैं, तो वाओ हर्फ हुआ, बा भी हर्फ हुआ, हम्द, अच्छा जी, हम्दुन हम्दुन हम्दन हम्दिन तारीफ, ये भी एक किस्म है, ठीक है जी, ये भी एक किस्म है।
अब देखिए ये इसम भी आपको इसकी अराब भी हल्की नजर आ रही है, हम दिन नहीं है हम, अच्छा जर में तो बा की वजह से गया, ये तो हम सबको समझ में आ गया, लेकिन इसकी अराब हल्की है, तो इसका क्या मतलब है, क्या चांसेस है? हाँ जी, मुरक्कब इजाफी बनेगा, कंफर्म आप करेंगे जब आपको आगे जर में इसम नजर आ जाए, जो आपको नजर आ गया काफ वाली जमीर, तो हम भी एक इसम है जो मुदाफ है, काफ भी एक इसम है। तो जनाब इसम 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 हर्फ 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 इसम इसम, ठीक है जी। तो आपको इसमें असमा और हरूफ नजर आए हैं इस इबारत में। अच्छा जी, सबसे पहला काम हम ये कर लेते हैं, इसम फेल और हर्फ का तायुन कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप ये होगा, अब शुरू करते हैं। आइए जी, अच्छा जी, अब हम शुरू कर रहे हैं सुबहाना का। सर सुबहाना जैसे कि आपको पता है मुदाफ है, सुबहाना और काफ जो है वो मुदाफ इलाय है, तो मुदाफ और मुदाफ इलाय मिलके बना मुरक्कब इजाफी। अच्छा, ये मुरक्कब इजाफी जुमले में क्या बनेगा, अब हमें ये देखना है। सबसे पहले जुमला इस्मिया है, जुमला फेलिया है, क्या हमें सबसे पहले देखना है, मुक्तदा बनेगा, खबर बनेगा, क्या चीज आएगी आपके सामने? तो जनाब आप बताइए, आपके ख्याल में ये क्या बन सकता है? इस्म है, इस्म से जुमला हमें शुरू होता नजर आ रहा है, ठीक है जी। मुदाफ मुदाफ इलैह तरकीब है, मुरक्कब इजाफी है, तो ये मुरक्कब इजाफी मिलके क्या बनेगा जी? अच्छा, मुक्तदा नहीं बन सकता ये, आप में से कोई बताइए क्यों? जुमला मुकम्मल नहीं हो रहा है ना यहाँ पर। नहीं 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 नहीं, ये जवाब तो अभी हमें, अभी हमें, अभी हम आगे तो देख नहीं रहे ना जुमले को, हालत रफा मस्त है ना। हाँ जी, माशाल्लाह, ठीक है जी। जुमला इस्मिया के लिए ये रूल है कि मुब्तदा और खबर हालत रफा में होगी, ठीक है जी, सबको पता है ना ये रूल। तो देखिये सुबहाना जो है वो सुबहानुन सुबहानन सुबहानिन, ये तीन अराबी हालत है, और ये आपको सुबहाना जो है वो हालत नसब बताइए, नसब में नजर आ रहा है, ठीक है जी, हालत नसब में नजर आ रहा है। तो ये जो हालत नसब में है तो इसका मतलब ये मुब्तदा तो नहीं बन सकता, क्योंकि मुब्तदा हालत रफा में होता है, ये बात हम सब जानते हैं, ठीक हो गया जी। अच्छा जी, अब जब ये मुब्तदा नहीं बन सकता ना, तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि ये मुब्तदा तो बन नहीं सकता, खबर भी नहीं हो सकता, ठीक है जी। इसका मतलब ये जुमला इस्मिया नहीं, ठीक है जी, इसका मतलब है ये जुमला इस्मिया नहीं है। तो क्या फिर ये जुमला फेलिया है? यस, ये एक जुमला फेलिया है। लेकिन आप ये कहेंगे जनाब आपने अभी जो इस इबारत में हमें बताया कलिमात, उसमें तो कोई फेल ही नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही है, इसमें कोई फेल ही नहीं है। तो अब क्वेश्चन ये है कि जुमला फेलिया कैसे है? तो जनाब ये जुमला फेलिया है इस तरीके से कि मैं आपको कहता हूं, एक मादा आपको बताता हूं, सीन बा और हा तस्बीह करना, ठीक है जी, ये उसी से है सुबहाना। मैं आपको कहूं जी इसको अगर आप बाबे तफ़ईल के वजन पे डाल दीजिए, तो बाबे तफ़ईल के वजन पे जब आप इसको डालेंगे तो क्या बन जाएगा, जरा मुझे बताइए। सब्बहा युसब्बिहु, माशाल्लाह, सब्बहा युसब्बिहु तस्बीहन, सब्बहा युसब्बिहु तस्बीहन तफ़ईलन के लिए। अच्छा जी, सब्बहा युसब्बिहु, सब्बहा का माना है वो तस्बीह करता है, युसब्बिहु का माना है वो तस्बीह करता, सॉरी सब्बहा उसने तस्बीह की, युसब्बिहु वो तस्बीह करता है, तस्बीह करेगा। अच्छा जी, युसब्बिहु जो है अगर इसकी हम गर्दान करें, युसब्बिहु युसब्बिहानी युसब्बिहुना, और जब हम इसमें वाहिद मुतकल्लिम के सिगे पे पहुंचेंगे तो क्या हमें मिलेगा, मैं तस्बीह करता हूँ, और युसब्बिहु अगर हो तो क्या मतलब होगा, हम तस्बीह करते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे एक फेल जो है वो महजूफ है, महजूफ का मतलब होता है हिडन है, ठीक है जी, यानी वो मौजूद है, हिडन है। अब हिडन होने की क्या वजह होती है वो अभी बताता हूँ मैं आपको इंशाअल्लाह। यहां पे एक फेल जो है वो उसब्बिहु या नुसब्बिहु
ये महजूफ माना जाएगा। उसबहु मैं तस्बीह करता हूँ, नुसबहु हम तस्बीह करते हैं, हम पाकी बयान करते हैं, मैं पाकी बयान करता हूँ। अब अगर हम ये देखें कि ये हमें एक फेल मिल गया है जो महजूफ है, हिडन है। अब देखिए आगे सुबहाना आपको हालत नसब में नजर आया। अब मुझे रीजन बता दीजिए इसका हालत नसब में होने का। जी जनाब, मफूल है, मफूल है। अच्छा बिल्कुल ठीक है, माशाल्लाह मफूल है। लेकिन मफूल कौन सा है जी? अब आपने सिर्फ मफूल नहीं बोलना, अब आप पांच किस्म के मफूल जानते हैं, एक हम इस्तेमाल नहीं करते, चार आप जानते हैं। उसमें मफूल बिही है, मफूल लहू है, मफूल फी है, ज़र्फ़ जिसको बोलते हैं, और उसके बाद चौथा जो है मफूल मुतलक है। सैयदी तो आपको पहचानना होगा ये मफूल कौन सा है। हाँ जी, बहुत आसान है इसको पहचानना। कौन बताएगा? मफूल भी नहीं हो सकता। मफूल भी तो वो होता है जिसपे असर होता है काम का। हाँ जी, मफूल मुतलक है ये, माशाल्लाह। देखिए जी, आप गौर कीजिए, ये मादा है सीन बाहा, तो ये फेल आया है उसब्बिहु, उसका मादा सीन बाहा है। और देखिए सुबहाना का जो आगे इसम आ रहा है सुबहाना, उसका मादा भी सीन बा और हा है। और मफूल मुतलक की सबसे बड़ी पहचान ये होती है कि वो सेम मादे से आता है, ताकीद के लिए होता है। और यहाँ पे यही मफहूम है जो ताकीद का आया है, सुबहाना में ये मफूले मुतलक बना। ठीक है जी, क्या बना? ये मफूले मुतलक बना। तो ये फेल महजूफ हो गया। ठीक है जी, तो ये जब फेल महजूफ हो गया तो ये मुरक्कब इजाफी होके हो जाएगा इस फेल का मफूल मुतलक। अच्छा जी, अब क्वेश्चन ये है कि ऐसा क्यों होता है महजूफ? देखें जी, अरबी जो जबान है ना, उसमें अरब जिस चीज को बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं उसमें अक्सर अफ़आल को वो महजूफ कर देते हैं। ठीक है जी, क्योंकि उनकी वो जबान में इतना ज्यादा इस्तेमाल होता है कि फिर वो उस फेल को बार बार नहीं पढ़ते। ठीक है जी, उस फेल को बार बार नहीं पढ़ते हैं और वो महजूफ हो जाता है। तो अरब अल्लाह सुबहाना ताला की तस्बीह इतनी कसरत के साथ बयान करते हैं कि उन्होंने इस फेल को महसूफ कर दिया। और ये मौजूद है, इसका होना यहाँ पे हमें पता इस तरह चला कि आगे हमें मफूल मुतलक यानी हालत नसब में जब आ गया तो इसका मतलब हो गया अब ये मुब्तदा खबर तो हो नहीं सकता है, जुमला इस्मिया तो है नहीं, ये एक जुमला फेलिया है। और जुमला फेलिया है तो एक फेल महजूफ हुआ और ये मफूल हो गया, और मफूल हुआ मफूल मुतलक क्योंकि सेम मादे से आया है, ताकीद के लिए आया है। ठीक हो गया जी। तो अब अगर हम तर्जुमा करें, अब हम पहले तर्जुमा करते हैं उस इबारत का जो हमें सामने नजर आ रही है यानी सुबहाना का। सैदी, तो फिर इसका तर्जुमा बनेगा तेरी पाकी, तेरी तस्बीह। और अगर हम फेल महजूफ के साथ तर्जुमा करें तो क्या बनेगा? मैं तस्बीह करता हूं या हम तस्बीह करते हैं, तेरी तस्बीह यानी तेरी बहुत सारी तस्बीह बयान करते हैं, ताकीद का मफहूम आ गया। ठीक हो गया जी। उसके बाद अल्लाहुम्मा, अल्लाह मुनादा, और मीम जो है वो हर्फे निदा। ठीक है जी, तो ये नादा और मुनादा मिल गए, हर्फे निदा और मुनादा। ठीक है जी, उसके बाद वाओ हमें पता है एक अतफ है, बा हर्फे जारा है, हम मुदाफ है जैसे हमने डिस्कस किया, काफ उसका मुदाफ इलय है, और मुदाफ और मुदाफ इलय मिलकर मजरूर हो गए इस हर्फ जारा के लिए। ठीक है जी, और ये जार और मजरूर आपको पता है जब भी जार और मजरूर आएगा, ठीक है जी, जब भी जार और मजरूर आएगा तो वो क्या बनेगा जुमले में जी? हर्फ मुरक्कब जारी क्या बनेगा? मुताल्लिक बनेगा, मुताल्लिक बनेगा। ये बात नोट कर लीजिए, मुरक्कब जारी हमेशा मुताल्लिक बनता है। अगर जुमला इस्मिया हो तो अमूमन मुताल्लिक खबर होता है, अगर जुमला फेलिया हो तो अमूमन मुताल्लिक फेल होता है। सही है जी, मुताल्लिक होता है लेकिन। ठीक है जी, तो मुरक्कब जारी को देखते ही आपने बताना है ये मुताल्लिक।
ठीक है जी, ये जुमला फेली हमने माना है, इसमें एक फेल महजूफ है तो आप इसको मुताल्लिक के फेल महसूफ बना देंगे, मुसब्बिहु नुसब्बिहु। ठीक हो गया जी। तो अब इसका जब हम तर्जुमा करेंगे, मैं पाकी बयान करता हूँ, मैं तस्बीह करता हूँ, तेरी बहुत सारी तस्बीह ऐ मेरे अल्लाह, ऐ अल्लाह तेरी हम्द के साथ, तेरी हम्द के साथ। जी जनाब, तो ये पूरा जुमला फेलिया हो गया, और ये जुमला फेलिया जवाब निदा है। ठीक है जी, जवाब निदा नोट कर लीजिए, जब भी मुनादा और हर्फ निदा आएगा ना, यानी जब निदा दी जाएगी, जब निदा दी जाएगी, पुकारा जाएगा, तो फिर उसका एक जवाब निदा होगा। सही है जी, एक जवाब निदा होगा, यानी उस पुकार, उसको जो पुकारा जा रहा है, जिसको पुकारा जा रहा है, उससे क्या कहा जा रहा है, वो जवाब निदा होगा। ठीक है जी, तो अल्लाहुम्मा का जो जवाब निदा है वो है जुमला फेलिया, उसब्बिहु नुसब्बिहु सुबहानका वबिहम्दिक। ठीक है जी, और इसमें खूबसूरत अंदाज में जो मुनादा है वो इस इबारत के दरमियान में आया है, अमूमन जो मुनादा है वो इबारत के शुरू में आता है। जी जनाब, किसी साथी का कोई सवाल है तो पूछ लीजिए। तो ये फेल महजूफ अपने मफूल मुतलक और मुतल्लिक के फेल के साथ मिलके जवाब निदा बना निदा का। ठीक हो गया जी। जी जनाब, ये मुनादा बीच में है तो उससे तर्जुमे पे क्या इफेक्ट पड़ेगा? जैसे हमने तर्जुमा अभी किया ना फरहान, सुबहानकल्लाहुम्मा मैं पाकी बयान करता हूँ, तेरी बहुत पाकी ए अल्लाह तेरी हम्द के साथ। ठीक है जी, लेकिन जब आप उर्दू में हम इसका तर्जुमा देखेंगे रवा तर्जुमे में, तो आपको फिर उसको वो रवा तर्जुमे में उसको इस तरह ही तर्जुमा कर देते हैं, ए अल्लाह मैं तेरी पाकी बयान करता हूँ, बहुत सारी पाकी हम तेरी हम्द के साथ। ठीक है जी, तो तर्जुमा करने में कोई हर्ज नहीं, ये तो अरबी का असलूब है कि इस तरीके से खूबसूरती कलाम के लिए आता है। देखिए उसकी एक रीजन ये भी है ना कि जो फेल महजूफ है वो अमूमन शुरू में होता है। सही है जी, तो उसका मफूल मुतलक उसके साथ आएगा। ठीक हो गया जी, तो जो निदा है वो दरमियान में आई है। सुभान यस काम है। डन सर। ओके जी जनाब, और किसी का कोई क्वेश्चन है? इसम وتعالى جدك ولا إله غيرك। ठीक है जी, अब हम आते हैं, फिर से हम एनालिसिस करेंगे। वाओ हर्फ अतफ है, तबारका, तबारका जो है आप उसको देखिए और मुझे बताइए आपको इस्म लग रहा है या फेल लग रहा है। देखिए जी, तबारका जो है ना उसका मादा है बा रा और काफ। ठीक है जी, बा रा और काफ। ठीक हो गया जी, अब ये बा रा और काफ का जो मादा है इसको अगर बाबे तफाउल के वजन पे डाल दें, बाबे तफाउल, बाबे तफाउल वो बाब है जिसका पहला पहला सीगा क्या होता है जी, बताइए। तफाअला या तफाअलू। माशाल्लाह, ये चीजें आपको याद होनी है बस। ठीक है जी, कि जब आपको बाब का नाम बता दिया जाए, आठ जो बाब है उसका पहला पहला सीगा आपको आता हो तो फिर इंशाल्लाह आपके लिए बहुत आसानी है। ठीक है जी, तो बा रा और काफ मादा है, बाब है तफाउल। तफाउल जो है जब आप उसको उसके वजन पे डाल देंगे बा रा काफ को तो बन जाएगा, बताइए जी, तब तफाअला से तबारका और मुदारे बनेगा यतबारकु। माशाल्लाह, तबारकन इसका मजदर बन जाएगा। करेक्ट, तबारका यतबारकु।
ठीक है जी, बाबरकत वो बाबरकत हुआ वो बार सही है जी, तबारका बाबे तफाउल के वजन पे तबारका। अच्छा जी, तबारका आपको पता चल गया फेल है, माजी का पहला सीगा। ठीक है जी, तो आपको पता चला तबारका एक फेल है। आगे चले तो इस्मों का, इस्मों का इस्मुन एक इस्म है। देखिए जी, आपको इसकी एराब हल्की नजर आ रही है, इस्मुन से इस्मु हो गया, तो इसका मतलब कौन सा मुरक्कब बनेगा? हाँ जी, मुरक्कब इजाफी। आगे कंफर्म हो जाएगा अगर जर में इस्म नजर आ जाए, जो कि आ गया काफ, एक जर वाली जमीर है जो हमें नजर आई, तो ये मुरक्कब इजाफी हो गया। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, हमें पता है इस्मुन एक ऐसा इस्म है जिसका हमजा हमजतुल वसल है, अगर शुरू में आए तो पढ़ा जाएगा, अगर पीछे से मिला के पढ़ा जाए तो लिखा रहेगा, पढ़ा नहीं जाएगा। तो यहाँ पे काफ के साथ सीन मिलाया जाता है, वतबारकस्मुका। ठीक है जी, तो हमजतुल वसल है, लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। अच्छा जी, अब बताइए तबारा का आपने कहा एक फेल है, तो फेल का एक फाइल होता है, तो बताइए तबारा का फाइल क्या होगा? ठीक है जी, अब यहाँ पे मुझे आपको एक टेक्निक बतानी है जो सब साथियों ने गौर से सुननी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है, एक जब फेल आएगा तो उसका फाइल ढूंढने के लिए। ठीक है जी, बहुत इंपॉर्टेंट है, सही है जी। हाँ जी, तबारा का आप मुझे बताइए सीगा नंबर कौन सा है? पहला सीगा वाहिद, पहला सीगा। ठीक है जी, पहला सीगा है वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है पहला। नोट कर लीजिए, जब पहला और चौथा सीगा आता है, क्या बताया मैंने आपको, जब पहला और चौथा सीगा आएगा किसी भी गर्दान का, तो उसका फाइल जमीर भी हो सकता है, यानी हुआ या हिया, अगर पहला है तो हुआ, चौथा है तो हिया, और उसका फाइल जाहिर भी हो सकता है। क्यों जी? क्योंकि जब फाइल जाहिर होता है तो सिर्फ पहला और चौथा सीगा ही इस्तेमाल होता है। क्या बात है, सही है? सब अग्री करते हैं इस बात से? जी सर, ऐसे ही। जी सर, ऐसा ही। सही है जी, इसका मतलब ये हुआ कि जब फाइल जाहिर होता है तो सीगा नंबर सिर्फ पहला और चौथा आता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जब पहला और चौथा सीगा आपको नजर आए तो उसका फाइल जाहिर भी हो सकता है, और अगर जाहिर नहीं है तो जमीर भी हो सकता है। ठीक हो गया जी। तो ये पहला और चौथा सीगा जब भी आएगा ना, तो आप फाइल को देखेंगे कि वो जाहिर है या जमीर है, ये आपको ढूंढना पड़ेगा। अगर पहले या चौथे सीगे के अलावा कोई भी सीगा आ जाए तो फाइल हमेशा जमीर ही होगा, क्योंकि हमें पता है जब फाइल जाहिर हो तो पहले और चौथे सीगे के अलावा तो इस्तेमाल कोई हो ही नहीं सकता। तो अगर सीगा नंबर पहला और चौथे के अलावा कोई सीगा आया है तो इसका मतलब कन्फर्म उसका फाइल उसके अंदर जमीर ही है, जैसे कि हमने पहली इबारत में किया था, उसब्बिहु नुसब्बिहु, हमने उसका फाइल नहीं पूछा क्योंकि हमें पता है उसका फाइल आना और नानू जो उसके अंदर जमीर है वो ही है, कभी जाहिर नहीं हो सकता, क्योंकि अगर फाइल जाहिर होगा तो सीगा नंबर एक और चार ही आएगा बस। ये बात सबको समझ में आ गई या ये बात में जनाब किसी को समझ में नहीं आई तो पूछ लीजिए, ये बहुत अहम बात है। जब भी फेल का कोई सीगा आएगा, हमें देखना है सीगा नंबर पहला और चौथा है, तो हमें उसका फाइल ढूंढना पड़ेगा, जमीर भी हो सकता है जाहिर भी हो सकता है, लेकिन अगर पहले और चौथे के अलावा सीगा हो तो उसका फाइल कन्फर्म उसकी जमीर ही होती है जो उसके अंदर मौजूद होती है। तो यहाँ पे आपको पहला सीगा मिला है, यानी इसका फाइल जाहिर भी हो सकता है जमीर भी हो सकता है। फाइल जाहिर होगा तो आपको इस फेल के बाद एक इस्म नजर आएगा जो हालत रफा में होगा, क्योंकि फाइल हमेशा 100% हालत रफा में ही होता है। अगर आपको इस फेल के बाद कोई इस्म नजर आ जाए जो हालत रफा में हो, इसका मतलब है इसका फाइल जाहिर है आगे। अगर आपको इस फेल के बाद कोई इस्म नजर नहीं आए हालत रफा में, तो इसका मतलब है अब इसका फाइल जाहिर नहीं हुआ है, इसके अंदर जो जमीर है हुआ वही है। लेकिन क्या आप मुझे बताइए तबारका के बाद आपको कोई इस्म हालत रफा में नजर आया है? जी हाँ सर, मुरक्कब इजाफी की सूरत में। बिल्कुल माशाल्लाह। ठीक है जी, इस्मों का एक मुरक्कब इजाफी की सूरत में जो हालत रफा में, हमें पता है मुरक्कब इजाफी की जो एराब है वो मुदाफ से पता चलती है,
मुदाफिला से हरगिज नहीं, मुदाफिला तो हमेशा जर में होता है। तो मुदाफ जो है इस्मु का रफा है, इस्मा का नसब होगा, इस्मी का जर होगा। तो इस्मु का रफा में आया है तो इसका मतलब है तबारा का जो फेल है उसका फाइल आपको आगे नजर आ गया है, इसका मतलब है इसका फाइल जाहिर है। तो वाव अतफ हो गया, तबारका जो है वो फेल हो गया, जैसे कि हमें पता चला फेल, और ये वाहिद मुज़क्कर गायब का सिगा है, बाब तफाउल से है, ठीक है जी, जैसे आपके सामने यहाँ लिखा हुआ है। तबारका इस्मु जो है ये मुदाफिलाए बना है, सॉरी मुदाफ बना है, का मुदाफिलाए है, मुदाफ और मुदाफिलाए मिलके फाइल हो गए इस फेल तबारका का, ठीक है जी। तो फेल और फाइल मिलके हो गया जुमला फेलिया, और ये जुमला फेलिया मातूफ हो गया पिछले जुमला फेलिया पे जो हमने हमने पीछे अभी किया इससे पहले। व तबारक इस्मु का, और तेरा नाम बहुत बाबरकत है, और तेरा नाम बहुत बाबरकत है। आगे चलिए जी, वाव अतफ है, अब वही पैटर्न आपको नजर आ रहा है पीछे वाले जुमले की तरह अतफ, ठीक है जी। ताला आईन लाम और वाव ये मादा है, और इसको भी आप बाब तफाउल पे अगर डाल दें तो क्या बनेगा, बनाइए जी मेरे साथ, बाब तफाउल वही ताला, ठीक है जी, ताला ठीक है जी। तो बाबे तफाउल पे बना ताला यता आलवा बाबे तफाउल से। अच्छा जी, हाँ जी जी सर, इसमें वो एक चीज आपने बताई थी कि बिल्कुल हरूफ इल्लत जो है जब मजीदुन फी में आता है तो वाओ जो है वो या में तब्दील हो जाता है, तो यहाँ पे वही अप्लाई हो जाएगा। माशाल्लाह, एक्सीलेंट। देखिए जी, हरूफ इल्लत नोट कर लीजिए, हरूफ इल्लत वाओ या जो है जब वो जब भी मजीदुन फी के किसी बाब में जाएगा, ठीक है जी, तो अगर वो वाओ होगा ना तो वो या बन जाता है, वो या बन जाता है। तो ताला से बन गया ताआलाया, ये नोट कर लीजिए, जैसे कि मुनव्वर साहब ने अभी हमें ये बताया कि जब भी हुरूफ इल्लत आएगा वाओ और वो मजीदुन फी के किसी बाब में चला जाएगा तो वो वाओ से चेंज होके या बन जाएगा, ठीक हो गया जी। तो ताआलाया, अब ये नाकिस का आपको पता है मादा है, नाकिस में क्या तब्दीलियां आती हैं, चार किस्म की तब्दीलियां होती हैं। नाकिस में अगर हरूफ इल्लत मुतहर्रिक हो, उससे पहले फतह हो तो हरफ इल्लत बदल जाता है, अगर वाव हो तो अलिफ में, और या हो तो मकसूरा में, ठीक है जी। तो ताला अलिफ मकसूरा में चेंज हो गया नाकिस की तब्दीली के साथ, ताला ताला, ठीक है जी। और ये भी बिल्कुल ऐसी चेंज हो जाएगा, या ताला मुदारे भी, ठीक हो गया जी। तो ताला आपको पता चला ये भी फेले माजी है, ठीक है जी, ताला भी फेले माजी है, वाहिद मुदक्कर गायब का सीगा है। जब वाहिद का सीगा है, वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा, पहला चौथे सीगा में से तो फाइल जाहिर भी हो सकता है, जमीर भी हो सकता है। आगे आपने देखा क्या कोई इसम रफा में है, बिल्कुल आपको मिल गया जद्दुन, सही है जी, ये एक इसम है जो हालत रफा में आया है और मुदाफ की सूरत में है, तो मुदाफ मुदाफ इलैह मिलकर इस फेल का फाइल हो गए, और ये भी जुमला फेलिया हो गया और मातूफ हो गया पूरा पिछले
जुमला फेलिया पे या इससे पहले वाले जुमला फेलिया पे। वताआला जद्दू का, और बुलंद है तेरी शान, और तेरी शान बुलंद है, और तेरी शान बुलंद है। जी जनाब, किसी साथी का कोई सवाल है यहां तक तो पूछ लीजिए। यस कमला। डन सर। وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك। वाओ अतफ है, हर्फ है, ला भी एक हर्फ है। ये कौन सा ला है जी, जरा इस पर गौर करें आप। हमें जब भी ला आएगा ना तो पहचानना होगा। ला अगर जुमला इस्मिया पे आएगा तो नफी का होता है, ला अगर मुदारे पे आएगा तो वो भी नाफिया होता है, नाहिया भी हो सकता है अगर मुदारे आगे जज़्म में चला जाए, अखफ हो। यहाँ पे ला एक इसम पर आ रहा है, ठीक है जी। यहाँ पे ला एक इसम पे आ रहा है, इसम है इलाहुन, ठीक है जी। इसम है इलाहुन जिस पे ये आ रहा है, इलाहुन माबूद। अब मुझे बताइए ये कौन सा ला है। हाँ जी, ये लाए नफी जिन्स है। कैसे पहचाना जी, जो ला होता है ना। हाँ जी बताइए बताइए आप। क्योंकि इसम हालत नसब में, ठीक, उसके बाद वाला जो इसम है वो हालत नसब। सही जी, जो लाए नफी जिन्स है उसकी पहचान जो है ना वो ये है कि उसके बाद जो इसम आएगा ना उसमें तीन चीजें होंगी। जी जी, नोट कर लीजिए। ना उस पर अल होगी, ना उस पर तनवीन होगी, और वो होगा भी हालत नसब में। नकरा इसम होगा जो हालत नसब में आएगा। ये लाए नफी जिसम, लाए नफी जिन्स जो है, ला नफी जिन्स की पहचान है, ठीक है जी। लाए नफी जिन्स जब भी आएगा उसका एक इसम होगा, उसकी एक खबर होगी। जो उसका इसम होगा वो नसब में होगा, अल भी नहीं होगा, तनवीन भी नहीं होगी, नखरा इसम होगा। और गैरू का आपको पता है, गैरू का मुरक्कब इजाफी है, मुदाफ मुदाफ इलाए। गैरुन एक इसम है जिसकी अराब हल्की है तो ज्यादा चांसेस है मुरक्कब इजाफी के। आगे आपको मुदाफ इलाए मिला एक काफ वाली जमीर जर में, तो मुदाफ मुदाफ इलाए मिलके ये खबर हो, ला नफी जिन्स हो गई। लाए नफी जिन्स होगा उसका एक इसम होगा, एक खबर होगी। तो लाए नफी जिन्स अपनी इसम और खबर के साथ मिलके बना जुमला इस्मिया लाए नफी जिन्स के साथ। ला नफी जिन्स क्या करता है, ला नफी जिन्स जो अपनी खबर है, तो इसका हम तर्जुमा यहाँ पे क्या करेंगे, वला इलाहा गैरुक, और नहीं है कोई माबूद बरहक तेरे सिवा, और नहीं है कोई माबूद बरहक तेरे सिवा, ठीक है जी। तो अगर हम अब शुरू से तर्जुमा करें, ए अल्लाह मैं पाकी बयान करता हूँ तेरी पाकी, ए अल्लाह तेरी हम्द के साथ, और तेरा नाम बहुत बरकत वाला है, और तेरी शान बहुत बुलंद है, और नहीं है कोई माबूद बरहक सिवाय तेरे। तो ये है दुआए इस्तफ्ताह जिसका हमने ग्रामर का एनालिसिस किया। जनाब यहाँ पे किसी साथी का कोई सवाल है तो पूछ लीजिए। ठीक है जनाब, तो अब जो है दुआ इस्तफ्ताह पढ़ने के बाद हम ताऊद पढ़ते हैं। सूरतुन नहल में आयत नंबर 98 में अल्लाह सुभान व तआला का फरमान है, फ़ाइदा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तअ'ज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि बस जब
तुम कुरान पढ़ो तो अल्लाह की पनाह में आ जाओ शैतान मर्दूद से। ये अल्लाह सुभान व तआला का हुक्म है। जब भी हमें कुरान पढ़ना है तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम पढ़ना जरूरी है। ठीक है जी, तो अब हम सलात में अपनी नमाज में कुरान शुरू करने लगे हैं सूरतुल फातिहा, तो उससे पहले आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम पढ़ना जरूरी है। तऊज़ जो है उसका हमने पूरा एनालिसिस अपनी बेसिक क्लासेस में किया था, लेकिन एक बार फिर हम उस पर नजर डालते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। आउदो जो है उसका ये एक फेल है, ठीक है जी। बा हरफे जा रहा है, अल्लाह इसमें जलाला, मिन हरफे जा रहा, अश्शैतान इस्म, अर्रजीम इस्म। आउदो जो है फेल है, मादा है आइन वाव और राल। सही फेल है गैर सही फेल है? गैर सही। कौन सा गैर सही फेल है? सही अजवफ। अजवफ है, ठीक है जी। जो हरफ़े इल्लत है आइन कलमे में है तो ये अजवफ का मादा है। अजवफ का मादा है तो इसका अगर हम बाब नून से आपको मैं कहूँ नसारा यान शुरू से इसका पहला पहला सीगा बना दें तो पहला पहला सीगा क्या बनेगा? आवाज़ या वुदू। या वुदू, या वुदू, आवादा या वुदू, ठीक है जी। अच्छा, आवादा या वुदू अजवफ का मादा है, इसमें जब अजवफ की तब्दीलियां आ जाएंगी तो ये हो जाएगा आदा या वुदू, या वुदू, ठीक है जी। माजी के जो पहले पांच सीगे हैं उसमें हरफ इल्लत को अलिफ से बदल देते हैं। जो मुदारे है उसमें जो पहले पहले नहीं 12 सीगे हैं जमा मुन्नस के अलावा, उसमें हरफ इल्लत अपनी हरकत को ट्रांसफर करके उसके दोस्त हरफ में बदल जाता है। तो वाओ ने अपनी हरकत ट्रांसफर कर दी, आइन को दे दी और खुद बदल गया पेश के हिसाब से वाओ में। तो या उदू से अगर गर्दान करें तो या उदू, ठीक है जी। तो आउदू कौन सा सीगा है? 13वां सीगा है जी, वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है। तो ये फेले मुदारे वाहिद मुतकल्लिम। हाँ जी, इसका फाइल कौन है? अना। अना, ठीक है जी। कंफर्म, जब पहला और चौथा सीगा नहीं है, पहले चौथे के अलावा कोई सीगा है तो कंफर्म उसका फाइल उसके अंदर जमीर ही है, ठीक है जी। आउदू के अंदर जो जमीर है वो अना की है, रफा वाली, तो इसका फाइल क्या है? अना। तो हमेशा ऐसे लिखें इसको, फेल प्लस फाइल। और अगर आपको और वजाहत चाहिए तो आगे आना भी लिखें ब्रैकेट में, तो हमेशा फेल प्लस फाइल लिखें कि इसका फाइल इसके अंदर ही मौजूद है। नोट कर लीजिए जी, हमने पहले भी ये चीज डिस्कस की है कि आउदु एक ऐसा मादा है आइन वाओ दाल कि जब भी वो आएगा, जब पनाह ली जाएगी तो इसके साथ हमेशा दो हरूफ इजारा, दो प्रेपोजिशन यूज होती हैं, एक बा की होती है और एक मिन की होती है। बा की प्रेपोजिशन उस इस्म के साथ इस्तेमाल होगी जिसकी पनाह में आया जाता है, और मिन की प्रेपोजिशन हमेशा उस इस्म के साथ होगी जिससे पनाह मांगी जाती है, जिसके शर से पनाह मांगी जाएगी वो मिन के साथ, और बा की प्रेपोजिशन उसके लिए जिसकी पनाह में आया जाएगा। देखिए जी, आगे आपको बा हरफे जारा मिल रहा है, ठीक है जी, हरफे जारा है और इसमें जलाला जो है वो इसमें मजरूर है, तो हरफे जारा और इसमें मजरूर मिलके क्या बना जी, बताइए मुझे। अभी हमने बताया था कि जब भी मुरक्कब जारी आएगा तो वो क्या बनेगा? मुताल्लिक। मफूल। मुताल्लिक, मफूल कैसे जना सही जी। जो भी जब भी मुरक्कब जारी आएगा, ठीक है जी, मुरक्कब जारी नोट कर लीजिए जी, मुरक्कब जारी हमेशा मुताल्लिक ही बनेगा, और यहाँ पे मुताल्लिक फेल है क्योंकि जुमला फेलिया है, तो ये मुताल्लिक फेल हो गया।
आगे चले जी, मिन हरफे जा रहा है अश्शैतान अर्रजीम, सही है जी, अश्शैतानी अर्रजीमी। जरा गौर करें, अश्शैतान तो आपको बताया ये जर्म मिन की वजह से, तो अर्रजीमी क्यों जर्म है? सिफत है, वो सिफत है अश्शैतान की। और हमें पता है सिफत जो है वो ताबे होती है मौसूफ के, तो मौसूफ क्योंकि जर्म गया है मिन की वजह से, तो इसलिए अर्रजीमी भी जर्म ही जाएगा, क्योंकि वो सिफत है किसकी? शैतान की। तो शैतान हुआ मौसूफ और सिफत हुई उसकी अर्रजीम, अश्शैतान मौसूफ, अर्रजीम सिफत, और ये मौसूफ और सिफत मिलके जर्म हो गए, ठीक है जी, ये जो है मजरूर हो गए, और हरफे जारा और मजरूर मिलके फिर क्या बना? मुरक्कब जारी हमेशा क्या बनेगा? मुताल्लिक, मुताल्लिक बनेगा, तो फिर ये भी मुताल्लिक हो गया, तो मुताल्लिक के फेल हो गए दो। और जैसे कि मैंने आपको बताया आइन वाओ जाल का जब मादा आएगा तो जिसकी पनाह में आया जाएगा उस वो बाकी प्रपोजिशन के साथ, और जिससे पनाह मांगी जाएगी वो मिन की प्रपोजिशन के साथ आएगा, तो हमें दो मुताल्लिक मिले, तो फेल अपने फाइल और मुताल्लिक दो मुताल्लिक के साथ मिलकर हो गया जुमला फेलिया, ठीक हो गया जी। मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं शैतान मर्दूद से, ठीक है जी। जब इंसान कुरान पढ़ता है तो अल्लाह ताला से अपनी हिदायत मांगता है, और कुरान पढ़ने से पहले आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम पढ़ना जरूरी है, जैसे कि मैंने आपको बताया सूरह नहल की आयत में अल्लाह सुभान व तआला का हुक्म है। यस कामरान, ये स्लाइड नंबर 5 है क्या कामरान हमारी? जी सर, डन सर, सही है जी। अच्छा जी, उसके बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम के बाद हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इसको हम सूरतुल फातिहा का हिस्सा माने या ना माने हम उस इख्तलाफी बहस में नहीं जाएंगे, लेकिन पढ़नी जरूरी है। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम के बाद हम पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का तर्जुमा जो है वो भी हमने एनालिसिस अपनी बेसिक क्लासेस में किया था। बा हरफे जारा है, ठीक है जी। अच्छा जी, अभी हमने इस्म जो है, जैसे हमने जब दुआ इस्तफ्तह की तो इस्मों का हमने मुरक्कब इजाफी पढ़ा था, अब यहाँ पे फिर आ रहा है, और यहाँ पे आ रहा है इस्मिल्लाह, इस्मुल्लाह, अल्लाह का नाम, ठीक है जी, अल्लाह का नाम। यहाँ पे हमें जो एक चीज अलग नजर आ रही है वो है कि जनाब हमने वहां देखा था कि जो इस्म, एक इस्म है ना, एक नाउन है इस्म, ये है इस्म, ठीक है जी। और हमने वहां देखा था ये इस्म जो है इसमें हमजा हमजतुल वसल है, तो जब पीछे से मिला के पढ़ा गया था तबारकस्मों का, तो हमजतुल वसल लिखा तो गया था लेकिन पढ़ने में नहीं आया था। लेकिन यहां पे आप देखिए ये हमजतुल वसल पढ़ने में तो नहीं, लिखा भी नहीं गया है, ठीक है जी, यहाँ पे ये लिखने में भी नहीं आया है। तो नोट कर लीजिए, ये जब बाकी प्रपोजिशन के साथ आएगा तो लिखने में भी नहीं आएगा, और जब अल्लाह सुभान व तआला के नाम के साथ उसकी इजाफत होगी तो ऐसी सिचुएशन आएगी। तो ये लिखने का तरीका है बिस्मिल्लाह को कि उसमें जो हमजतुल वसल है वो लिखा भी नहीं जाता है। तो बा हरफे जारा इस्म, आपको पता है इस्म मुरक्कब इजाफी में मुदाव बनेगा क्योंकि एराब हल्की है, और आगे आपको जर में इस्म नजर आ गया है, तो इसका मतलब है ये मुदाव कंफर्म है, और आगे मुदाफिलाए मुदाफ मुदाफिलाए मिलके हो गए मजरूर, ठीक हो गया जी। तो हरफे जा रहा उसका मजरूर। आगे चलते हैं, आगे हमें अर्रहमानी इस्म है, और अर्रहमानी हालत जर में है, तो हालत जर में होने की क्या वजह हो सकती है? जी जरा,
ये सर सिफ्त हैं दोनों, अर्रहमान और रहीम। ठीक है जी माशाल्लाह। और ये किसके सिफ्त हैं? ये अल्लाह की सिफ्त है, तो अल्लाह जो है वो मौसूफ है यहाँ पे। ठीक है जी, बिल्कुल सही है। तो अर्रहमान सिफ्त है और ये सिफ्त नंबर वन है और ये सिफ्त नंबर सिफत, ठीक है जी, सिफत एक और सिफत टू। तो यहाँ पे जो लामे जो लफ्ज़ जलाला है वो मौसूफ है, मौसूफ है, ठीक है जी। और ये मुदाफ और ये मुदाफ इलैह है और ये दोनों मजरूर हैं हर्फ़े जारा बा के लिए, हर्फ़े जारा बा के लिए। और हर्फ़े जारा और मजरूर मिलके हो गए मुरक्कब जारी, मुरक्कब जारी। तो हमें ये पता चला कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक मुरक्कब जारी, ठीक है जी, एक मुरक्कब जारी है, पूरा जुमला नहीं है, एक मुरक्कब जारी है, ठीक है जी। और हमें पता है जब हम तर्जुमा करते हैं उर्दू में तो हम सिफत से तर्जुमा शुरू करते हैं, तो हम इसका तर्जुमा करेंगे अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ, अर्रहमान अर्रहीम अल्लाह के इस्म के साथ, ठीक है जी। तो ये तर्जुमा होगा इसका मुरक्कब जारी का। और अर्रहमान निहायत रहम करने वाला, सही, बहुत रहम करने वाला और निहायत मेहरबान, अर्रहीम। अर्रहमान और अर्रहीम अल्लाह सुबहाना ताला के सिफाती नामों में से हैं। और अर्रहमान जो अल्लाह ताला का नाम है वो कुरान पाक में बहुत कसरत के साथ इस्तेमाल हुआ है। दोनों रहमत के मादे से, दोनों रहमत के मादे से हैं, अर्रहमान भी और रहीम भी। और दोनों जो वजन है अर्रहमान और अर्रहीम, दोनों मुबालगे के वजन है, यानी दोनों में मुबालगा पाया जाता है बहुत ज्यादा। अर्रहमान के बारे में मुफस्सरीन ने कहा है इसमें जो रहमत है इस मादे में, इस वजन में, वो उसमें जोश है, बहुत जोश है उस रहमत में। जो रहमान है वो अल्लाह सुबहाना ताला इस दुनिया में भी है, इस दुनिया में अल्लाह सुबहाना ताला जो रहमान है वो मुसलमानों के लिए भी है, काफिरों के लिए भी है, क्योंकि अल्लाह सुबहाना ताला ने जो अपनी नेमतें हैं वो तो इस दुनिया में तो काफिरों को भी दी हैं, ऐसा ही है ना जरा। और अर्रहीम जो है वो अल्लाह सुबहाना ताला की वो रहमत है जिसमें दवाम है, दवाम यानी कंसिस्टेंसी है, हमेशा रहमत है, हमेशा रहमत है। और इस दुनिया में अल्लाह सुबहाना ताला रहीम है और आखिरत में अल्लाह सुबहाना ताला जो रहीम है वो सिर्फ मोमिनों के लिए है बस, वकान बिल मुमिनीना रहीमा। तो अल्लाह सुबहाना ताला की जो ये सिफत है रहीम वाली, जिसमें दवाम है, जिसमें रहमत हमेशगी है, वो आखिरत में सिर्फ मोमिनों के लिए ही है बस। यहाँ पे अक्सर हम जब तर्जुमा पढ़ते हैं उर्दू में तो हमें मिलता है, मैं शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे जो तर्जुमा जुमला फेलिया का आ रहा है, मैं शुरू करता हूं, मैं इब्तिदा करता हूं, और हमने देखा यहां तो जुमला फेलिया नहीं है, ये तो एक मुरक्कब जारी है। तो एक और राय ये है कि इससे पहले भी एक फेल महजूफ है, और वो फेल क्या होगा, वो फेल होगा जो काम आप करने लगे हैं, जैसे आप अगर पढ़ने लगे हैं तो वो फेल महजूफ जो होगा वो हो सकता है अकराऊ, अकराऊ से अकराऊ, मैं पढ़ता हूँ या मैं पढ़ता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है, ठीक है जी, तो वो फेल महजूफ वाला तर्जुमा आ गया। या फिर अगर हम खा रहे हैं तो अकला याकुलू अकुलू, मैं खाता हूं अल्लाह के नाम से,
या फिर अगर हम इसका जनरल एक राय ले लें कि अबदाऊ मैं शुरू करता हूं, ठीक है जी, अल्लाह के नाम से जो रहम करने वाला, जो बहुत रहमान, जो रहमान और रहीम है, ठीक है जी, तो ये भी राय है कि इससे पहले एक फेल महजूफ है तो हमें वो तर्जुमा वो वाला जुमला फेलिया का मिल जाता है। अरब जो है वो हर काम से पहले अपने अल्लाह सुभान व तआला का नाम लेता है, बिस्मिल्लाह पढ़ता है, तो इसलिए फिर वो जो फेल है वो महजूफ है। अब जो भी काम हम शुरू करें तो हम बिस्मिल्लाह कहकर उस काम को शुरू करते हैं। ठीक हो गया जी, तो ये है आरा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के मुताबिक। जी जनाब, किसी साथी का कोई सवाल? सर वो औदु बिल्लाही है ना सर, उसमें औदु में फाइल फाइल और फाइल मिलके है, वो बा हुर्फे जारा आने से हम उसे मफूल नहीं ले सकते, वो मुतलक हो जाता है, नहीं सर? जब जब भी मुरक्कब जारी आ जाएगा ना तो फिर वो मुतालिक कहलाएगा, वो मफूल या फाइल हम उसको नहीं कहेंगे, हम उसको मुतालिक ही कहेंगे। मुरक्कब जारी जैसे ही आ जाएगा तो मुतालिक बन जाएगा। ठीक है सर, इंशाल्लाह। ओके सर, इंशाल्लाह। जी जनाब, और किसी साथी का कोई सवाल? यस कम डन सर। ओके, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर जो फेर है ना वो अकला या कुलु? जी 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 बिल्कुल, अकला या कुलु, और उससे उससे जो वाहिद मदारे का सीगा बनेगा वो आकुलु। आपका सवाल जो है वो क्या है, आप फिर से वासी कीजिए अपना सवाल। सर वो म्यूट हो गए वापस। अच्छा म्यूट हो गए हैं, ठीक है जी। मैं आपको मैं जरा क्लियर कर दूं अपना पॉइंट ऑफ व्यू, कहीं लोग जो है वो कंफ्यूज ना हो जाएं। जी आपको वो फेल कहने की कोई जरूरत नहीं है, कहीं आप जो है वो किसी मुश्किल में पड़ जाएं और आप जो भी काम कर रहे हैं उसका फेल ढूंढना शुरू कर दें। आपने फेल नहीं कहना, वो महजूफ है उसमें, आपने बिस्मिल्लाह कहना है डायरेक्ट, ठीक है जी। तो ऐसे कोई मेरी बात से कोई कंफ्यूज ना हो जाए, वो मैंने सिर्फ आपको राय बताई है कि इससे पहले फेल महसूफ माना जाता है, इसलिए हमें उर्दू में जो तर्जुमा मिलता है वो उस फेल के साथ मिलता है, ठीक है जी, मैं शुरू करता हूँ। लेकिन आपको कोई फेल ढूंढने की जरूरत नहीं है। आप जनाब खाना खाएं तो आप कहें बिस्मिल्लाह, ठीक है जी। आप मस्जिद में दाखिल हों तो आप कहें बिस्मिल्लाह, ठीक है जी। आप जब कुरान शुरू करें पढ़ें आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम के बाद पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ठीक है जी। आप बिस्मिल्लाह कह के अपने काम शुरू करें, आपको फेल ढूंढने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, अच्छा जी, उसके बाद बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कहकर हम सूरतुल फातिहा शुरू कर देते हैं, ठीक है जी। और हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ठीक है जी। दो आयतें हमने सूरतुल फातिहा की लिखी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम। बहुत आसान है, अल्हम्दु से
الحمدو हाँ जी الحمدو को देखिए और मुझे बताइए اسم ہے یا خبر ہے اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے اسم ہے اسم ہے ٹھیک ہے جی ال نظر آ رہا ہے مورب باللام ہے تو اسم ہے اسم سے جب بھی جملہ شروع ہو جائے گا اور حالت رفع میں ہے تو کیا بنے گا مبتدا ہو گیا ٹھیک ہے جی اچھا مبتدا ہو گیا اب ہمیں آگے خبر دیکھنی للہ للہ کون سا مرکب ہے جناب مرکب جاری مرکب جاری ہے ٹھیک ہے جی لام اس میں حرف جارہ ہے لام حرف جارہ ہے اور اس میں جلالہ مجرور ہے اس میں مجرور ہے ٹھیک ہے جی تو حرف جارہ اور مجرور اچھا جی ابھی ہم یہ مرکب جاری ہو گیا اچھا جی یہ مرکب جاری ہے تو یہ متعلق بنتا ہے ٹھیک ہے جی یہ متعلق بنتا ہے یعنی یہ متعلق خبر ہوگا اب جملہ اسمیہ شروع کیا ہے نا تو پھر یہ متعلق خبر ہوگا متعلق بنے گا اچھا جی آگے چلتے ہیں آگے جب ہم چلے تو ہم رب العالمین جو ہے اب دیکھیے اب غور کریں اگر تو رب العالمین رب العالمین یہ کون سا مرکب ہے رب ایک اسم ہے ٹھیک ہے جی اور ہمیں اس کی اعراب ہلکی نظر آ رہی ہے تو اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ مضاف مرکب اضافی میں مضاف ہو سکتا ہے کنفرم کریں گے جب آگے جب آپ کو اس میں مجرور نظر آئے تو العالمون ٹھیک ہے جی العالمون رفع میں اور جمع سالم ہے العالمون نصب اور جر کیا بنے گا العالمین العالمین ٹھیک ہے جی عالم کی جمع ہے یہ تو عالمون عالمین عالمین تو کنفرم ہو گیا کہ یہ مرکب اضافی ہے اچھا اگر اس کو ہم مرکب اضافی لے لیتے ہیں تو یہ مضاف اور یہ مضاف الیہ اچھا جی مجھے بتائیے رب العالمین مرکب اضافی یہاں پہ حالت جر میں ہے رب العالمین اس کی کیا وجہ ہے دیکھیں جی حرف جارہ جو ہے وہ تو اس میں جلالہ کے ساتھ ہے للہ ٹھیک ہے حرف جارہ رب العالمین پہ نہیں ہے لیکن سر یہ اللہ کی موصوف ہے سر یہ صفت موصوف ہے صفت بتائی جا رہی ہے نا آگے رب العالمین تو یہ بالکل صحیح انالیس ہے کہ یہ صفت ہے یہ صفت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جو لفظ اس لفظ جلالہ ہے یہ ہو گیا موصوف موصوف اور آگے اس کی صفت آ گئی رب العالمین کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کی صفت ہے کہ وہ تمام رحمانوں کا رب ہے ٹھیک ہے جی اگلی آیت دیکھیے الرحمانی یہاں پہ بھی حالت جر میں ہے اسم اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ بھی صفت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ٹھیک ہے جی اور الرحیمی بھی صفت ہے اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ کی ٹھیک ہے جی تو صفت نمبر ون صفت نمبر ٹو اور صفت نمبر تھری کو آپ ملا کے اچھا اگلی آیت بھی لے لیجیے مالک یوم الدین ٹھیک ہے جی کیونکہ وہ بھی ساتھ ہی کنیکٹڈ ہے تو اس کو ہم یہاں پہ لکھتے ہیں مالک یوم الدین مالک یوم الدین اچھا جی مالک یوم الدین ذرا غور کریں مالکن ایک اسم ہے ٹھیک ہے جی اس کی اعراب ہلکی ہے صحیح ہے اس پہ ال بھی نہیں ہے اعراب بھی ہلکی یعنی مضاف بن رہا ہے آگے چلتے ہیں کنفرم کرنے کے لیے مرکب اضافی ہے کہ نہیں آگے چلے تو ایک اور اسم ملا یومن جڑ تو مل گئی تو کنفرم ہو گیا کہ مالک یومی تو ایک مرکب اضافی ہے لیکن یومی جو ہے اس پہ بھی ال نہیں ہے اور اس کی بھی اعراب ہلکی ہے اس کا کیا مطلب ہوا یہ بھی مضاف بن جائے گا یہ بھی مضاف بن جائے آگے چلے تو بالکل الدینی جو ہے وہ بھی آپ کو جر میں نظر آ گیا تو یوم الدینی بھی مرکب اضافی ہو گیا تو اس کا مطلب مالک یومی بھی مرکب اضافی ہے اور یوم الدینی بھی مرکب اضافی ہے یعنی اس مرکب کو ہم کیا کہتے ہیں پیچیدہ مرکب اضافی ٹھیک ہے جی اس کو ہم کیا کہتے ہیں پیچیدہ مرکب اضافی تو اس کا انالیسس کیسے کر لیں گے آپ اس کو آپ مضاف کہیں گے مالکی کو یومی جو ہے وہ مضاف الیہ بنے گا اور یہ مضاف بھی بنے گا اور الدینی مضاف الیہ ہو جائے گا اور یہ بن جائے گا پیچیدہ مرکب اضافی
और ये पेचीदा मुरक्कब इजाफी बन के, अब देखिए मालिकु होता है और यहाँ पे मालिक की आया जर में, इसकी रीजन है कि ये भी सिफत है अल्लाह सुभानहु व तआला की, और सिफत नंबर फोर। तो सिफत एक दो तीन और चार मिलकर मौसूफ के साथ, ठीक है जी, मौसूफ के साथ पूरा ये मजरूर हो गया, ठीक है जी। जो लाम है ये हरफे जा रहा है और ये मौसूफ अपनी सिफत के साथ मजरूर हो गया, ठीक हो गया जी। तो ये बना मुतालिके खबर, सही जी, क्योंकि मुब्तदा है। अब मुब्तदा के बाद आपको पता है जब मुरकब जारी आ रहा है तो मुतालिक बनेगा हरफे जारा के साथ, तो ये मुतालिक हो गया। अच्छा जी, मुतालिक किसका होता है? मुतालिक खबर का होता है, ठीक है जी। अब मुझे बताइए कि खबर आपको क्या नजर आई? खबर गायब है, ठीक है जी। सही जी, तो इसके दो तरीके से आप इसका एनालिसिस कर सकते हैं। आप कहेंगे जी क्योंकि खबर जो है वो मौजूद नहीं है तो ये मुतालिक खबर, आप इसको कायम मकाम खबर मानकर, ठीक है जी, तो आप इसको खबर ही कह देंगे, ठीक है जी। कायम मकाम खबर कहकर आप इसको खबर ही कह देंगे क्योंकि उसकी खबर मौजूद नहीं है तो फिर ये खबर ही कहलाएगी। तो मुब्तदा अपने खबर के साथ मिलकर जुमला इस्मिया, ठीक है जी। तो ये पूरी जो तीन आयत आपके सामने लिखी हैं ये एक जुमला इस्मिया है अलहमदु मुब्तदा के साथ मिलकर। सही जी, तो एक तरीका तो ये है कि आप मुतालिक खबर को कायम मकाम खबर बनाकर खबर कह देते हैं तो मुब्तदा खबर के साथ मिलकर जुमला इस्मिया हो जाता है। दूसरा जो राय है वो ये है कि इसकी जो खबर है वो महजूफ है। ज्यादातर ग्रामर वाले इसको इस तरह से तरकीब करते हैं, कहते हैं जी अलहमदु मुब्तदा लिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, ये पूरा मुतालिक खबर है खबर महजूफ का, ठीक है जी। खबर एक है जो महजूफ है उसका ये मुतालिक है, तो ये तरीका भी है, कर सकते हैं, कोई हर्ज की बात नहीं है, ठीक है जी। और जो हमने एक तरीका किया है वो बिल्कुल सादा है, वो भी कर सकते हैं। नोट कर लीजिए जी, यहाँ मैं आपको एक बहुत अहम बात बताना चाहता हूँ कि जब हम ग्रामेटिकल एनालिसिस करते हैं तो नोट ये कर लीजिए कि आपको ग्रामेटिकल एनालिसिस में कई आरा मिल जाएंगी, ठीक है जी। किसी आलिम ने उसको ग्रामेटिकली एक तरीके से एक्सप्लेन किया है, किसी ने दूसरे तरीके से एक्सप्लेन किया है, तो वो सब सही हैं, सबकी आरा सही हैं, उनको हर राय को आप ले सकते हैं, लेकिन क्लास में हम अभी उस राय को लेंगे जो सबसे इजी हो, जिसको समझना सबसे आसान हो, ठीक है जी। तो हो सकता है आप कोई एनालिसिस देखें जिसमें आपको बात मुख्तलिफ मिले, तो घबराइएगा नहीं, वो बात भी सही है। हम क्लास में वो चीज लेंगे जो सबसे आसान हो और हम उसको सबसे आसानी से समझ सकें, ठीक हो गया जी। तो अब हम अगर, हाँ जी पूछिए, मुतालिक शुबह फेल कब करते हैं सर? फिर से बताइए, मुतालिक शुबह फेल कब करते हैं? मुतालिक फिर मुझे आपका, सॉरी आपकी बात समझ में, शुबह फेल, शुबह फेल जैसे मुताल जार मजरूर मिलके मुतालिक शुबह फेल का हुआ, तो वो शुबह फेल का कब करते हैं? नहीं अभी हम उस वक्त क्यों, उस तरफ क्यों जा रहे हैं? अभी हमें कोई फेल नजर आया क्या इस जुमले में? अच्छा ठीक, सही है ना। उस अब हम अगर टॉपिक को डाइवर्ट करेंगे ना तो फिर सबके लिए मुश्किल हो सकती है, ठीक है जी। अभी हमें कोई फेल ही नजर नहीं आया तो हम उस तरफ क्यों जाए अभी, ठीक है जी। अच्छा जी, अब यहाँ पे जब हम तर्जुमा करेंगे तो तमाम तारीफ मुब्तदा का तर्जुमा किया, तमाम जहानों के रब सबसे पहली सिफत लेके आया, अर रहमान दूसरी सिफत, अर रहीम आखरत के दिन के मालिक अल्लाह के लिए है, ठीक है जी। मौसूफ का दर्जा हम आखिर में लेके आते हैं उर्दू में। तमाम तारीफ, हर किस्म की तारीफ और शुक्र, हर किस्म की हम्द, तमाम जहानों के रब रहमान रहीम
आखरत के दिन के मालिक अल्लाह के लिए है। और यहां से सूरतुल फातिहा की इब्तिदा होती है। और जनाब आप नोट कर लीजिए, मैंने आपको क्लास के शुरू में जो हदीस बयान की थी आपके सामने, बहुत ही खूबसूरत हदीस है, बहुत ही खूबसूरत हदीस है। सूरतुल फातिहा हमने शुरू की है, लेकिन मैं आपको ये बता नहीं सका, मैं आपको ये बताना भूल गया कि सूरतुल फातिहा के कई नाम है। सूरतुल फातिहा को उम्मुल किताब भी कहा जाता है, फातिहतुल किताब, सब अल मसानी, अल कुरान अल अज़ीम, और एक हदीस के रूप से इसका नाम अस्सलाह भी है, अस्सलाह, ठीक है जी। यानी इसको नमाज कहा गया है, सूरतुल फातिहा को इतनी जरूरी है ये। एक हदीस में आया है कि उस शख्स की, जिसका मफहूम है उस शख्स की नमाज नहीं जिसने सूरतुल फातिहा नहीं पढ़ी। तो ये असेंशियल है नमाज का, सूरतुल फातिहा। फातिहतुल किताब इसको कहते हैं, उम्मुल किताब इसको कहते हैं, सब अल मसानी इसको अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान पाक में फरमाया, सब अल मसानी, अल कुरान अल अज़ीम भी सूरतुल फातिहा का नाम है जो अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान पाक में फरमाया, ठीक है जी। इसको रुकिया भी कहा जाता है, ठीक है जी, क्योंकि इसमें अल्लाह सुब्हान व तआला ने रुकिया रखा है, इलाज रखा है, ठीक है जी। वो हदीस भी हमें पता है कि एक सहाबी ने, जब एक शख्स जिसको किसी जहरीले जानवर ने डस लिया था, उस पर जब सूरतुल फातिहा से दम किया तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने उसको शिफा दे दी। तो सूरतुल फातिहा रुकिया है, इसमें इलाज है, इंसान कोई भी बीमारी हो इंसान को इससे सूरतुल फातिहा से उसको रुकिया करना चाहिए, दम करना चाहिए, ठीक है जी। तो सूरतुल फातिहा जो है उसका एक नाम अस्सला भी है, और वो उस हदीस की रूह से है जो मैंने आपको क्लास के शुरू में आपके सामने बयान की थी। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाता है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाता है, मैंने नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान आधा आधा तकसीम किया है, ठीक है जी। यहाँ पे अस्सला सूरतुल फातिहा को कहा गया है, और उसका एक हिस्सा मेरे लिए है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फरमाया उसका एक हिस्सा मेरे लिए है और एक हिस्सा मेरे बंदे के लिए, और मेरे बंदे के लिए वो है जो उसने मांगा। और फिर एक एक आयत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत फरमाई कि जब बंदा ये पढ़ता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ से जवाब आता है, ठीक है जी। तो इस हदीस से इंशाअल्लाह हम लोग अपनी जो नेक्स्ट क्लास है उसका आगाज करेंगे। इस हदीस को हम देखेंगे कि अब तक हमने जो पढ़ा है उस पे अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ से क्या जवाब आता है जब बंदा अपने रब के सामने खड़े होकर इस सूरत की तिलावत करता है, ठीक है जी। इस हदीस को हमें बहुत अच्छी तरह जानना चाहिए, क्योंकि जब हम पढ़ें सूरतुल फातिहा तो हमें पता चले कि हम कोई मामूली काम नहीं कर रहे हैं, हम अपने रब की हम्द बयान कर रहे हैं और हमारे रब की तरफ से जवाब भी आता है हर आयत, हर सूरतुल फातिहा के हिस्से पर। तो इंशाल्लाह इससे हम अपनी अगली क्लास का आगाज करेंगे और सूरतुल फातिहा को मुकम्मल करेंगे, और फिर हम अभी दूसरी सूरत को शुरू नहीं करेंगे, हम रुकू से लेकर आखिर तक जाएंगे नमाज में। उसके बाद फिर हम जब सूरतुल नास से एप्लीकेशन शुरू करेंगे जो जामा से, तो फिर हमारे सूरतुल फातिहा के बाद जो दूसरी सूरत पढ़नी होती है, दूसरी आयात पढ़नी होती है, वहां से हम फिर इंशाल्लाह उसको शुरू करेंगे। जी जनाब, किसी साथी का कोई सवाल है आज की क्लास से मुतालिक तो पूछ लीजिए, इंशाअल्लाह ट्यूसडे को ईशा के बाद कंटिन्यू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर आज के टॉपिक के बारे में मुझे तीन सवाल है मुझे फैल अमर के बारे में, जो वो ताकुल से बनता है कुल, वो किस तरह बनता है? अच्छा अच्छा, वो जो है वो यानी आप जो है फेल अमर पूछ रहे हैं कि मादा है हमजा काफ लाम अकला या ताकुल से, ताकुल से बनता है ना कुल? जी जी जी, वो किस तरह बनता है? वो उस पैटर्न पर नहीं बनता है जिस तरह फेल अमर बनता है सर? सही सही, यानी आप ये कह रहे हैं कि जब या कुलू होता है और उससे बनता है ता कोलू, ठीक है जी। ता कोलू यानी वो तू खाता है या तू खाएगा,
और जब हम फेल बनाते हैं तो फिर वो फेल अमर बनाते हैं तो वो जो है बन जाता है कुल, ठीक है जी। यानी उसमें जो शुद्धता तो ड्रॉप हो जाती है और उसके बाद जो हमजा है सुकून वाला वो भी साथ में ड्रॉप हो जाता है, ठीक है जी। तो बन जाता है कुल या कुला या कुलू, ठीक है जी। कुल खा, तू खा, कुला तुम दोनों खाओ, कुलू तुम सब खाओ। तो वो हमजा भी जो है वो ड्रॉप हो जाता है, वो हमजा भी ड्रॉप हो जाता है। तो इस फेल के लिए खास केस हो सकता है कि उसका जो हमजा है शुरू का वो भी ड्रॉप हो जाता है। तो ये आप होता है, ये रूल है सर, ये नहीं रूल। आप देखें जब भी रूल आएगा ना तो उसकी एक्सेप्शन आपको लाजमन कोई ना कोई मिल जाएगी, ठीक है जी। तो इस फेल के केस में आपको एक्सेप्शन मिल सकती है कि जब ये फेल आएगा इसका फेल अमल बनाते हुए हमजा जो है वो ड्रॉप हो जाएगा, ठीक है जी। फिर भी मैं इस पे और जो है रिसर्च कर लूंगा। डॉक्टर साहब अगर आपके इल्म में है तो आप बता दीजिए। एक हमारे साथी सवाल कर रहे हैं कि उसका हमजा जो है वो कोई रूल के तहत ड्रॉप होता है या वो एक्सेप्शन है जिससे वो ड्रॉप हो जाता है। खालिद अगर आपके इल्म में है तो बता दीजिए, नहीं तो फिर हम इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं मजीद के उसके ड्रॉप होने की रीजन क्या है। ठीक है, मेरा ख्याल से डॉक्टर साहब जो है नहीं हमारे साथ, ठीक है जी। तो हम इसको आप उसको जहन में रखिए अभी, तो वो ड्रॉप होता है हमजा, उसकी रीजन क्या है, एक्सेप्शन के तौर पे होता है या कोई रूल है, बाकी अस्मा में भी होगा, अगर वो सिचुएशन आएगी तो मैं इंशाल्लाह चेक करूं। दूसरा है ना वो साल है, वो भी साल है, साल है या साल दस साल होता है। जी जी बिल्कुल, उसमें क्या फैल अमर बन जाता है? वो तो नॉर्मली बनेगा, उसमें पता है साल बनता है ना कितना साल। हाँ जी, उसमें भी सल भी आता है, करेक्ट करेक्ट, वो भी आता है बिल्कुल, सल भी आता है। नहीं देखिए वो उसमें जो है ना इस अल भी बनेगा और इस सल भी बनेगा, वो भी आता है। हाँ जी, इस अल भी आता है और सल भी जो है वो आता है। सल के तू सवाल कर, तू पूछ, बिल्कुल ठीक है, दोनों फेल हम ठीक है ठीक है जनाब, ओके ठीक है। अल्लाहु आलम, सुभानक अल्लाहुम्म व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।